92.7 बिग एफएम का मैं हूं आरजे योगी और हर रात आपसे मुलाकात करने आता हूं 10 से 12। लेकिन आजकल जिस तरह का माहौल है तो फेस टू फेस मुलाकात होना, सामने मुलाकात होना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन फिर भी हम आमने सामने होते हैं डिजिटल मीडियम के थ्रू। तो एक और एपिसोड ऑफ बिग स्पॉटलाइट लेकर मैं हाजिर हूँ और आज मेरे मेहमान है डॉक्टर एन पी गुप्ता, चेयरमैन न्यूरोलॉजी ऑफ मेदांता मेडिसिटी हॉस्पिटल गुरुग्राम। सो डॉक्टर गुप्ता, बहुत बहुत स्वागत है आपका बिग स्पॉटलाइट में। Thank you for your kind invitation to participate in this program. I am Dr. N.P. Gupta. I am formerly professor and head department of urology at All India Institute of Medical Science, and currently I am chairman urology at Medanta Medicity Hospital in Gurugram. So, Dr. Gupta, मैं आपसे पहला सवाल जो मेरा होगा वो आज का यही होगा कि प्रोस्टेट क्या है? Because we are going to talk about BPH. Prostate gland is an accessory sex gland which happens in every man. At the time of birth and in childhood, it is small in size. But as the men grow above the age of 40 or 50 years, there is increase in size of the prostate. Now, this increase in size of the prostate can be due to benign and enlargement, or it can be due to cancer in the prostate gland. As such, there is no important function of this gland in the body, because this is an accessory sex gland and its secretions are added in the semen. All right, sir. Due to its location at the opening of the bladder neck, when there is enlargement of the prostate, there are symptoms of the prostate enlargement. All right, sir. So, what are the common disease condition of prostate? There are three diseases in the prostate. One is the chronic prostatitis or chronic inflammation of the prostate gland, which normally occurs in the younger age group of 20 to 40 years. Then we have second is the benign enlargement of the prostate that happens along with the aging. And third is the cancer of the prostate. So basically in prostate, we have only these three diseases. All right, sir. As you mentioned, BPH. So main janna chahunga ki BPH terminology hai, term hai, ye kya hai? No, this is a histological diagnosis, benign prostate hypertrophy. This is the name given to BPH. Whereas now this terminology has changed to benign enlargement of the prostate. We call it BEP. So, you know, it's a different kind of terminology which has been used. So, what is BPH? As I already said, that the aging is the most important problem. And what happens at the age of after 40 or 50, there is a hormonal imbalance. Normally, in our human body, we have both male and the female hormone. There is a specific ratio which is mentioned. But at this age, this hormone ratio may change. There may be decrease in the testosterone level, increase in the female hormones, and that because of this imbalance, there is the trigger for the enlargement of the prostate gland. This is one of the hypotheses. But normally, there it can be genomic also, because it is the basically inherited body that one has the enlargement of the prostate. So, agar main jana chahun aapse kuch lakshan jo jude hue hain BPH, to wo kaun se hain? Jo prostate enlargement ke lakshan do prakar ke hote hain, kyunki ye bahut zaruri hai sawal samajhna. Aaj se 20 ya 30 saal pehle jab kisi old person ko vriddhavastha mein kisi ko urine ki problem hoti thi to kehte the prostate enlarged ho gaya hai और ये एजिंग प्रॉब्लम है. लेकिन बाद में अब ये पता लगा हुआ है कि ये जो सिम्टम्स होते हैं ये ब्लैडर के कारण भी हो सकते हैं और प्रोस्टेट के कारण भी हो सकते हैं. इसलिए आजकल इन सिम्टम्स का नाम जो हम लोग कहते हैं वो है लोअर यूरिनरी ट्रैक्ट सिम्टम्स, लट्स. एंड बीपीएच इज वन ऑफ द कॉज फॉर दीज लट्स. तो दो प्रकार के सिम्टम्स जैसे मैंने बताए, एक तो ब्लैडर के फिलिंग के सिम्टम्स होते हैं जैसे फ्रीक्वेंसी ऑफ यूरिनेशन, urgency of urination, and
पोस्ट वाइट ड्रिबलिंग, और जो प्रोस्टेट एनलार्जमेंट के सिम्टम्स होते हैं उसमें ऑब्स्ट्रक्शन होता है। ऑब्स्ट्रक्शन के सिम्टम्स होते हैं पुअर फ्लो ऑफ यूरिन, रुक रुक के पेशाब आना, बार बार एक बार में पेशाब ना जाना, और जो पेशाब की धार है नॉर्मली वो तेज होती है, पैरों से दूर गिरती है, बट वृद्धावस्था में ये पैरों के पास गिरने लगती है। तो ये तो जो सिम्टम्स हैं ये ब्लैडर के भी हो सकते हैं और प्रोस्टेट के भी होते हैं, इसलिए इन दोनों का डिफरेंशिएट करना बहुत जरूरी होता है। जी, मेरा अगला सवाल इसी से जुड़ा हुआ है सर, कि सबसे ज्यादा तकलीफ देने वाला लक्षण कौन सा होता है, मोस्ट ट्रबलसम सिम्टम? देखिए, इसमें जो सबसे ट्रबलसम सिम्टम है वो होता है इसके साथ इन्फेक्शन हो सकता है, जो यूरिन इज ए गुड कल्चर मीडियम फॉर ग्रोथ ऑफ द बैक्टीरिया, और किसी को ऑब्स्ट्रक्शन है और ऑब्स्ट्रक्शन के साथ इन्फेक्शन हो जाए तो फिर उसको पेनफुल मिक्चुरेशन होता है, या जिसको डिस्यूरिया बोलते हैं। आपको पता ही है कि किसी को पेन होगा तो वो सबसे ज्यादा तकलीफ उसको पेन के कारण होती है। तो ऐसे बहुत पेशेंट हमारे पास आते हैं जो इन्फेक्शन के सिम्टम्स भी जो मैंने बताए हैं, फ्रीक्वेंसी, अर्जेंसी और ऑब्स्ट्रक्शन के साथ साथ पेन हो जाता है, और जब पेन हो जाए तो इसका मतलब है कि उसको साथ में इन्फेक्शन भी हो गया है। और क्रॉनिक प्रोस्टेटाइटिस के जो सिम्टम है उसमें ये पेन बहुत इंपॉर्टेंट सिम्टम होता है। जी जी, अब जब बीमारी है सर तो इसका इलाज भी जरूर होगा, तो कौन कौन से ट्रीटमेंट पॉसिबल है, अवेलेबल है? देखिए, ट्रीटमेंट के पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि बीमारी के जो लक्षण लेके आते हैं पहले तो उनके इन्वेस्टिगेशन किए जाते हैं ये पता लगाने के लिए कि बीमारी में है क्या। तो सबसे कॉमन टेस्ट जो हम लोग कराते हैं वो एक अल्ट्रासाउंड होता है एब्डोमिन का, और इसमें हमें किडनी, ब्लैडर, प्रोस्टेट और हम इसको बोलते हैं पोस्ट वाइड रेसिजुअल यूरिन और PVR चेक करते हैं कि पेशाब करने के बाद कितना यूरिन रह गया। अल्ट्रासाउंड से हमको पूरी एनाटॉमिकल पिक्चर जो है वो क्लियर हो जाती है। दूसरा टेस्ट जो हम कराते हैं यूरोफ्लोमीट्री, इसमें हम एक मशीन में खड़े होकर मरीज को बोलते हैं पेशाब करने के लिए, इससे हमें फंक्शनल ऑब्स्ट्रक्शन कितना है वो पता लग जाता है, और कितना जो फ्लो रेट है उससे हम ये भी डिसाइड करते हैं कि मेडिसिन से फायदा होगा या ऑपरेशन करना पड़ेगा। तीसरा, ये जो हमने पहले बताया कि जो BPH कैन बी एसोसिएटेड विथ कैंसर ऑफ द प्रोस्टेट, तो उसको डिफ्रेंशिएट करने के लिए ब्लड का एक टेस्ट होता है, इसको हम बोलते हैं PSA और प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन। नॉर्मल PSA जो है वो 4 nanogram per ml से कम होता है, यदि किसी का इससे ज्यादा है तो हम सस्पेक्ट करते हैं कि कैंसर भी हो सकता है, क्योंकि कैंसर और BPH के सिम्टम्स एक जैसे होते हैं, दोनों सिम्टम्स एनलार्जमेंट ऑफ द प्रोस्टेट के कारण होते हैं। तो जिनका PSA बढ़ा होता है उनके लिए फिर दूसरी लाइन ऑफ इन्वेस्टिगेशन है, और उसके लिए हम पहले ये कंफर्म करते हैं कि कैंसर की बीमारी साथ में है कि नहीं। अन्यथा जो बहुत मरीज हमारे पास ऐसे आते हैं जो पहले एक बार प्रोस्टेट बिनाइन एनलार्जमेंट का ऑपरेशन कराते हैं और जो टिश्यू निकलता है उसमें कैंसर निकलता है, फिर वो कैंसर के लिए भी इलाज कराना पड़ता है। तो ये दो बार ना कराना पड़े इसके लिए जरूरी होता है कि डॉक्टर ये पहले कंफर्म कर ले कि वो कौन सी बीमारी से डील कर रहा है। एक और चीज रह गई, फिजिकल एग्जामिनेशन बहुत जरूरी है, और एक डिजिटल रेक्टल एग्जामिनेशन होता है जो हर डॉक्टर को सिखाया जाता है। तो इसमें हम एक अंगुली से गुदा के अंदर लगा के हम प्रोस्टेट ग्लैंड को फील कर सकते हैं, क्योंकि ये बिल्कुल सरफेस पे ही रहती है, और उससे हमें प्रोस्टेट की साइज, उसकी कंसिस्टेंसी, ये सब चीजें पता लगती हैं। तो फिजिकल एग्जामिनेशन और इन्वेस्टिगेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट बिफोर स्टार्टिंग द ट्रीटमेंट। अब हम आते हैं ट्रीटमेंट के ऊपर, और बिनाइन एनलार्जमेंट ऑफ प्रोस्टेट के दो ट्रीटमेंट है, एक तो मेडिसिन से ट्रीटमेंट होता है और एक सर्जरी होती है। तो जो पेशेंट हमारे पास सिर्फ सिम्टम्स लेके आते हैं और जिनको प्रोस्टेट एनलार्जमेंट के कारण कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, तो कॉम्प्लिकेशन जो मैं वो भी बताना चाहता हूँ, कॉम्प्लिकेशन है जैसे बार बार इन्फेक्शन का हो जाना, हीमेचूरिया या ब्लड का आ जाना यूरिन में, या फिर रुकावट के कारण जो किडनी है उसमें बैक प्रेशर से डिफेक्ट हो जाता है, मतलब ऑब्स्ट्रक्शन से किडनी डैमेज हो जाती है, तो ब्लड यूरिया क्रिएटिनिन बढ़ जाता है। तो ये चीजें हमें बचाना है, तो इसको हम बोलते हैं कॉम्प्लिकेटेड BPH। तो जिनको सिर्फ सिम्टम्स हैं
उनके लिए तो हम पहले मेडिसिन से ही ट्रीटमेंट शुरू करते हैं। और बेसिकली हमारे पास दो ग्रुप की मेडिसिन है। एक ग्रुप को हम बोलते हैं अल्फा ब्लॉकर, जिसमें कि जो ब्लैडर नेक का जो एरिया है या प्रोस्टेट का, वहां पे अल्फा रिसेप्टर्स बहुत ज्यादा पाए जाते हैं और ये अल्फा ब्लॉकर की मेडिसिन से इनको काफी फायदा होता है। तो ये बिल्कुल एक नई बात पता लगी जब से ये मेडिकल ट्रीटमेंट आया है। 75 के पहले कोई मेडिकल ट्रीटमेंट नहीं था, ये सब कंसेप्ट जो है वो बाद में ही शुरू हुई है। तो अब जो अधिकतर मरीज जो है वो मेडिसिन से ही ठीक हो जाते हैं। और दूसरा जो मेडिसिन है उसको हम बोलते हैं 5-अल्फा रिडक्टेज इनहिबिटर। ये पहली बार एक ऐसी मेडिसिन है जिससे कि प्रोस्टेट की साइज श्रिंक हो जाती है। मतलब हमारे पास ऐसी मेडिसिन है जो बढ़े हुए प्रोस्टेट को भी श्रिंक करके छोटा कर सकती है। तो जिनका प्रोस्टेट 30 या 40 cc से बड़ा होता है उनको हम जो है कंबाइंड दोनों मेडिसिन मिला के देते हैं। जिनका प्रोस्टेट छोटा है उनको सिर्फ हम अल्फा ब्लॉकर की दवा देते हैं और 3 महीने के बाद हम रीअसेसमेंट करते हैं कि कितना फायदा हुआ है। जिनको फायदा होता है उनको दवा चालू रखते हैं और जिनको फायदा नहीं होता है तो फिर हम उनके लिए कहते हैं कि भाई दूसरा अल्टरनेटिव है ऑपरेशन का। तो फिर हम ऑपरेशन की सलाह देते हैं। ऑपरेशन भी आजकल बहुत सिंपल हो गए हैं और ऑपरेशन के भी डेफिनेट इंडिकेशंस हैं। एक तो ये कि जिसको मेडिसिन से फायदा नहीं हो रहा है, दूसरा है कि जिसको पेशाब बंद हो चुका है या रुकावट हो गई है बिल्कुल, और तीसरा है कि कोई ये कॉम्प्लिकेशन जो मैंने गिनाए, यदि ऐसी कोई चीजें हैं तो फिर सबसे पहले हम यही कहते हैं कि मेडिसिन में समय नहीं खराब करो और सीधा ऑपरेशन करा लो। और दूरबीन से ऑपरेशन होता है, इसको हम एंडोस्कोपिक सर्जरी कहते हैं, जो पेशाब का रास्ता है यूरेथ्रा, वहां से इंस्ट्रूमेंट के जरिए हम प्रोस्टेट को कट करते हैं। और जब हम इसको लूप से कट करते हैं तो उसको TURP कहते हैं, और जब ये लेजर से कट करते हैं तो इसको लेजर प्रोस्टेक्टमी कहते हैं। और इसके अलावा और भी नई नई टेक्निक आ गई है जिसको मिनिमल इन्वेजिव सर्जरी बोलते हैं, लेकिन एंडोस्कोपिक सर्जरी स्टैंडर्ड है और इसमें कोई रिस्क नहीं होती है। 2 या 3 दिन में अस्पताल में पेशेंट को ऑपरेशन के बाद रहना पड़ता है और उसके बाद वो जो है ठीक हो जाते हैं। और जो ऑपरेशन अच्छा हो गया उसके रिजल्ट लॉन्ग लास्टिंग होते हैं और फिर दोबारा पेशेंट को कोई मेडिसिन की जरूरत भी नहीं पड़ती है और ना ही उसके सिम्टम्स भी ठीक हो जाते हैं। हाँ, 1-2% पेशेंट रह सकते हैं जिनको कुछ तकलीफ रहती है, तो उनको फिर हम मेडिसिन से ही ट्रीटमेंट कर सकते हैं। जी, एक आखिरी सवाल आपसे पूछना चाहूंगा और ये मेरा अपना सवाल है आपसे कि BPH अगर किसी को है ये किस एज ग्रुप में ज्यादा प्रेवलेंट है, और अगर एक आम इंसान पहचानना चाहता है तो क्या लक्षण है जो वो पहचान कर सकता है? देखिए, जैसे मैं सबसे पहले ही बोला है कि उम्र के बढ़ने के साथ 40 वर्ष या 50 वर्ष की उम्र के बाद प्रोस्टेट के सिम्टम्स आते हैं। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है वैसे परसेंटेज ऑफ पर्संस हैविंग सिम्टम आल्सो गो ऑन इंक्रीजिंग। एग्जांपल के तौर पे मैं बता सकता हूँ कि 50 वर्ष की आयु में करीब 50% लोगों को सिम्टम होंगे, 60 में 60% को होंगे, 70 में 70% को होंगे। इसका मतलब ये नहीं कि सबको इलाज ही कराना है। इलाज जैसे मैंने बताया है कि जैसे सिम्टम्स है उसके हिसाब से फिर हम इलाज का भी डिसीजन लेते हैं। मेडिसिन से भी होता है, सर्जरी भी होती है, और सबसे बड़ी बात तो ये रहती है कि जो हमने कैंसर की बात आपसे कही है, तो चूंकि आज हम कैंसर पे नहीं बात कर रहे हैं इसलिए हम उस पर ज्यादा डिटेल पे नहीं जाएंगे, लेकिन हम मेरी सलाह सबको तो यही है कि हर व्यक्ति को, हर पुरुष को 50 वर्ष की उम्र के पास एक बार अपना प्रोस्टेट की जो फिजिकल एग्जामिनेशन बताया है वो कराना चाहिए और एक बार अल्ट्रासाउंड, यूरोफ्लोमीट्री और PSA कराना चाहिए। ये टेस्ट से हमें उनका बेस लाइन पता लग जाएगा। किसी को यदि कुछ एबनॉर्मल निकलता है तो उसका ट्रीटमेंट हो सकता है, और जैसे मैंने कहा है ट्रीटमेंट बहुत सेफ है आजकल। अननेसेसरली हम नहीं चाहते कि कोई वेट करे और उसको कॉम्प्लिकेशन हो जाए। पहले जमाने में यही होता था, मैंने अपने बहुत, मेरे को बहुत एक्सपीरियंस है जिसमें मैंने पहले देखा है कि जब तक यूरिन बंद हो जाता है, कैस्टर लग जाता है, तभी पेशेंट आते हैं, किडनी फेल हो गई है तब वो आते थे। अब वैसी सिचुएशन नहीं है, और ये सब बचाने के लिए सबसे बढ़िया है कि 50 वर्ष की उम्र में एक बार कम से कम जो एग्जीक्यूटिव हेल्थ चेकअप होता है साथ में उसमें ये यूरोलॉजी का भी चेकअप करा लें, और उससे डॉक्टर आपको गाइड कर देगा कि आगे आपको कब कराना है या नहीं कराना है। तो ये मेरी सलाह है और सभी पुरुषों को मैं यही एक सलाह देता हूँ।
जी परफेक्ट सर, थैंक यू सो मच फॉर शेयरिंग सच वंडरफुल इन्फॉर्मेशन। आई थिंक बहुत सारे लोगों को इससे फायदा भी होगा। वंस अगेन थैंक यू सो मच डॉक्टर गुप्ता फॉर ज्वाइनिंग अस इन बिग स्पॉटलाइट। थैंक यू वेरी मच सर।